दिल्ली के सीमापुर इलाके में जबरन उगाही का मामला सामने आया है। यहाँ कुछ लोग इंटीरियर का बिजनेस करने वाले एक शख्स को डरा धमकाकर 10 लाख रुपए की डिमांड कर रहे थे। आरोपी बिजनेसमैन को पिस्टल दिखाकर डरा रहे थे। बदमाशों की ये हरकत सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है। बाकी की तलाश अभी भी की जा रही है। पुलिस इन्वेस्टिगेशन में जुटी हुई है।